إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بزرگو عزیزو اور میری ماں بہنوں, ایک حدیث آپ کے سامنے میں پیش کر دیتا ہوں. راوی ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی ایک بات کو پیش کرتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے رحم کو پیدا کی, یعنی اللہ نے جب رحمت کو پیدا کی, اللہ نے جب رحم کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس رحم کے 100 حصے کرے, اس رحم کے 100 حصے کر ڈالے. جب 100 حصے کر ڈالے تو اللہ نے 99 حصے 99 حصے اللہ نے اپنے پاس رکھے. رحم کے جب 100 حصے کیے تو 99 حصے اللہ نے اپنے پاس رکھے, اور ایک حصہ جب بچا ہے تو ایک حصے کو دنیا والوں پر تقسیم کر دیا. ایک حصہ صرف دنیا والوں پر تقسیم کیا, لیکن ایک ہی حصے میں یہ حال ہے کہ ایک دوسرے اس ایک ہی رحم کے حصے کے وجہ سے دنیا میں لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, ایک دوسرے سے الفت کرتے ہیں, ایک دوسرے سے مروت کرتے ہیں, ایک دوسرے پر احسان کا معاملہ کرتے ہیں, نظر انداز کرتے ہیں, درگزر کرتے ہیں. تو ایک حصے کا یہ حال ہے. تو ایک حصے میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں. تو بتاؤ کہ 99 حصے اللہ نے اپنے پاس رکھے, اس کی رحمت کا عالم کیا ہوگا, اس کی رحمت کا عالم کیا ہوگا. تو ایک حصے میں دنیا والے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, انسان تو انسان, جانور بھی محبت کرتے ہیں, جانور بھی اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جب مرغی انڈے دیتی ہے, اور جب انڈے سے جب بچے نکلتے ہیں تو وہ بچوں کو دیکھ کر مرغی بڑی محبت میں آ جاتی ہے, اس کی بڑی دیکھ بھال کرتی ہے, بڑی پرورش کرتی ہے, اور ان بچوں کو اپنی آغوش میں لے لیتی ہے, اپنی پرورش پا دیتی ہے. اور جب کبھی کسی بلی کا دھیان پہنچتا ہے اور بلی نوچنے پر آ جاتی ہے اور اس کو پتہ چلتا ہے کہ بلی میرے بچے کو پریشان کرے گی, تو اتنا زبردست حملہ کرتی ہے, اتنا زبردست چونچ مارتی ہے اس بلی کو, اتنا زبردست, اتنا جذبہ اور اتنی قوت کے ساتھ اس پر حملہ کرتی ہے کہ وہ بلی وہاں سے نکل جاتی ہے, پھر ہمت نہیں کرتی, اتنا زبردست. اور یہ جذبہ, یہ جسہ اور یہ ہمت, یہ قوت اسی وقت نظر آتی ہے. تو یہ قوت اور یہ جذبہ اسی وقت نظر آتا ہے, یہ بھی اللہ کے رحم کے وجہ سے, ایک حصے کے وجہ سے. اسی طریقے سے جب بلی بچے پیدا کرتی ہے, بلی جب بچے کو پیدا کرتی ہے تو کتا لپکتا ہے, کتا جب لپکتا ہے اور اس کو پتا چلتا ہے کہ کتا میرے بچے کو پریشان کر دے گا, نوچ لے گا, تو اسی وقت جب پتا چلتا ہے, جیسے کتا قریب آتا ہے تو اتنا زبردست اس پر وار کرتی ہے, پنجہ مارتی ہے کہ کتا ڈر جاتا ہے, کتا ٹھنڈا ہو جاتا ہے, مایوس ہو جاتا ہے, پھر اس کا حملہ کرنے کا وہ ارادہ بھی نہیں کرتا کہ اس بلی کی طرف جاؤں یا اس کے بچے کی طرف جاؤں. یہ جذبہ, یہ جسہ, یہ غصہ کس کی طرف سے ہے, یہ قوت کون دیتا ہے, یہ فہم کون دیتا ہے, یہ اللہ کی طرف سے ہے, وہ بھی اللہ کی طرف سے. ایک رحم کا حصہ جس میں دل میں اللہ تعالیٰ اولاد کے لیے محبت ڈال دیتے ہیں, اور اسی محبت کی وجہ سے اپنی جان قربان کرنے کے لیے مادہ تیار ہو جاتی ہے, جسے میں آ جاتی ہے, اس کو ہوش تک نہیں رہتا کہ کون ہے سامنے, اپنے بچے کی حفاظت کے لیے. اس طریقے سے جانور بھی اپنی اولاد کی حفاظت کرتے ہیں. تو عرض کر رہا تھا کہ انسان تو انسان, جانوروں کے دلوں میں بھی اللہ تعالیٰ محبت ڈال دیتے ہیں اپنے اولاد کے لیے اور اپنے چہیتوں کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم ایک بار سفر میں ہے, راستے میں تھکان کی وجہ سے رک گئے آرام کے لیے تھوڑی دیر کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے ہے, صحابہ کرام بھی موجود ہے, بات چیت چل رہی ہے. اچانک بات چیت چلتے چلتے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم چہرے پر مسکان ہے, تھوڑی دیر نہ ہوئی تو پھر مسکان آ گئے, صحابہ کرام نے تعجب کیا کہ کیا بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم چہرے پر مسکان ہے, پھر عرض کرنے لگے, اے اللہ کے رسول,
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बात है कि आपके चेहरे पर मुस्कान है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सहाबा किराम ने पूछा तो कहा कि देखो दूर क्या है, वो क्या है वहां पर देखो दूर। जब सहाबा किराम ने दूर देखा तो दूर एक मकान था, मकान छोटा सा मकान था और बाहर तन्नूर जल रही थी, एक औरत खाना पका रही थी, और उसका शीरखार बच्चा साइड पर है, दूर है थोड़ा तन्नूर से और उस आग से, मान उसको दूर रखा था। अब ये मंजर देख रहे सहाबा किराम, जब वो बच्चा अपने पैरों के बल मां के करीब जाने की कोशिश करता है, आग के करीब जाने की कोशिश करता है और धीरे धीरे मां और उस आग, उस लाल रंग को देखकर उसको रग्बत पैदा होती है, क्या चीज है, उसको रग्बत होती थी उस आग के तरफ जाने के लिए, लेकिन उसको क्या पता कि आग कितनी खतरनाक है, नुकसान पहुंचाएंगी। मां का जब ध्यान पहुंचता उस बच्चे के तरफ तो डर जाती थी कि कहीं मेरे बच्चे को नुकसान ना हो, बच्चे को उठाकर चूम लेती थी, पेशानी चूम लेती थी और बड़ी दूरी पर फिर रख देती थी। अब ये मंजर बार बार हो रहा है, सहाबा किराम ने जब देखा तो कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो बच्चे की मां है, ये तो बच्चे की मां है, मां किस तरह चाहेगी कि उसको आग के करीब जाने दे, आग के करीब जाने से उसकी हिफाजत करनी मां। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलासा फरमाया, ऐ लोगों खुदा पाक की कसम, खुदा पाक की कसम, अल्लाह इस मां से ज्यादा मोहब्बत रखता है, अल्लाह अपने बंदों से इस मां से ज्यादा मोहब्बत रखता है कि जब मां अपने बच्चे को आग के करीब जाने नहीं देती है, अल्लाह ताला भी अपने बंदों को जन्नत के करीब नहीं जाने देता, सिवा के बंदा अपने आप को हलाकत में डालते, तो यह है मोहब्बत अल्लाह की तरफ से। एक हिस्से अल्लाह ताला ने अपने बंदों को दिया है और 99 हिस्सा अल्लाह ने अपने पास रखा है। एक हिस्से का यह हाल है कि एक दूसरे से उल्फत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, तो बताओ कि 99 हिस्से का क्या आलम होगा, अल्लाह की रहमत का क्या आलम होगा, कितना हम पर रहम करते हैं, कितनी मोहब्बत करते हैं, हमको सजा देने पर कितनी हया करते हैं, कितनी मोहलत, मौत के करीब तक, बिल्कुल मौत का करीब का हिस्सा है उस वक्त अल्लाह ताला बंदों को मोहलत देते हैं, ऐ मेरे बंदे तुम मुझसे माफी मांग, मैं तुझे माफ करूं, तो अर्ज में कर रहा था कि अल्लाह ताला हमसे बड़ी मोहब्बत करते हैं और हमारे गुनाहों को छुपा कर रखते हैं, ढांप कर रखते हैं, किसी को जाहिर नहीं करते, ना हमको रुसवा करते हैं। अल्लाह ताला की इतनी रहमत, इतनी बरकत और इतनी इज्जत वाला अल्लाह है कि हमारे सारे ऐबों को ढक ढक कर रखता है। अगर वो चाहे उसका करम न हो तो हमको फौरन सजा दे, हमारे गुनाह ऐसे, हम इतने जालिम कभी कभी बन जाते हैं कि हमको हया तक नहीं होती, ऐसे ऐसे हम गुनाह कर लेते हैं कि अगर अल्लाह चाहे तो हमारी फौरन पकड़ कर ले, अगर अल्लाह चाहे तो हमारी निगाहों को छीन ले, अल्लाह चाहे तो हमारी जबान को छीन ले, अल्लाह चाहे तो हमारे हाथों और पैरों की कुव्वत को छीन ले, लेकिन अल्लाह ताला मोहलत देते हैं। और यहां तक कैसी मोहलत, मौत के करीब तक की मोहलत, जाओ ऐ मेरे बंदो तुम मुझसे माफी मांगो, मैं तुम्हारी गुनाहों को माफ कर दू, मैं तुमको बख्श दू। मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने का वाकया है, मशहूर है और हमने सुना है ये वाकया। मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में चुगलखोर था, चुगली बड़े अच्छे अंदाज में कर लेता था, किसी को पता तक नहीं चलता था, काफी लोगों को पता तक नहीं चलता था कि चुगली चुगलखोर है, चुगली करना उसका काम बन चुका था, उसी में मशगूल रहता था। अब कुदरत का करना था कि एक जमाने से चुगली जब कर रहा था तो आसमान से पानी बरसना बंद हो गया, आसमान रुक गया, पानी रुक गया, अल्लाह का भी निजाम चलता है, जब जमीन पर चलने वाले बंदे जब गुनाह बढ़ जाते हैं तो जमीन से बर्दाश्त नहीं होता, जमीन अल्लाह से शिकायत करती है, अल्लाह ताला तेरे बंदे मेरे सीने पर चलते हैं और ऐसे ऐसे गुनाह करते हैं, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, जलजले हो जाते हैं। आसमान को भी अल्लाह ने वो कुव्वत अता फरमाई, वो ताकत अता फरमाई कि जब एक नेक इंसान की मौत होती है तो जमीन भी रोने लगती है, जमीन रोती है कि अल्लाह ताला तेरा चहेता बंदा था, मेरे सीने पर चलता था, सजदे करता था, तेरी इबादत करता था, तुझसे माफी मांगता था, तुझसे डरता था, इतना नेक बंदा था, आज उसकी मौत हो चुकी है तो जमीन अफसोस करती है, और जब नेक बंदे की मौत हो जाती है तो आसमान भी रोता है, और अल्लाह से अर्ज करता है अल्लाह ताला ये नेक बंदे की मौत हो गई, अफसोस करता है आसमान भी कि एक ये नेक बंदे के आमाल हमारे जरिए से तेरे तरफ पहुंचते थे, आज वसीला बंद हो चुका है और जमीन भी रोती है, आसमान भी रोता है। और जब हम जैसे मुझ जैसे जालिम की मौत हो जाती है
तो जमीन को भी इत्मीनान हो जाता है कि एक जालिम की मौत हो गई, और इसी तरह आसमान को भी इत्मीनान हो जाता है कि गुनहगार की मौत हो गई। तो यहां पर अल्लाह ताला ने एहसास रखा है जमीन और आसमान में भी, ये अल्लाह की हिकमत है, अल्लाह की हिकमत है। तो इस चुगलखोर की वजह से आसमान से पानी बरसना बंद हो गया, आसमान टूट गया। मूसा अलैहिस्सलाम परेशान है, कौम परेशान है, कौम को लेकर पहाड़ों में गए, इस्तिस्का की नमाज अदा की लेकिन कोई जवाब नहीं, पानी नहीं बरस रहा। वादियों में जाकर इस्तिस्का की नमाज अदा की, कोई जवाब नहीं। जंगलों में जाकर इस्तिस्का की नमाज अदा की, कोई जवाब नहीं। आखिरकार मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सामने सर सजदे में रखकर इल्तिजा करते कि अल्लाह ताला ऐसी कौन सी बात है, ऐसी कौन सी खता हो गई जिसकी वजह से पानी बरसना बंद हो गया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मूसा तुम्हारी कौम में चुगलखोर है, तुम्हारी कौम में चुगलखोर है और एक जमाने से चुगली करता है। न उसको कोई समझाया, न उसको बताया, किसने रोका नहीं, किसी ने टोका नहीं, जमाने से चुगली करता है और इसी वजह से आसमान से पानी बरसना बंद हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम खड़े होकर पूरी कौम, बड़ी कौम है, पूरा मजमा है इस्तिस्का की नमाज के लिए, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया था, ए लोगों तुम में से चुगलखोर है, तुम में से चुगलखोर है जिसके वजह से आसमान से पानी बरसना बंद हो गया है। जब तक इस मजमे से वो बंदा नहीं निकलेगा, आसमान से पानी नहीं बरसेगा, आसमान से पानी नहीं बरसेगा, तुम में से चुगलखोर है। अब लोग एक दूसरे का मुंह देखने लगे, दिल में सोचते हमने तो किसी की चुगली नहीं की, एक दूसरे का मुंह देखने लगे, कोई किसी को समझ में नहीं आया। आखिरकार जो असल चुगलखोर था उसको एहसास हो गया कि हाँ ये काम तो मेरा है, ये तो काम मेरा है। फिर दिल में एहसास होने लगा कि मैंने इतना संगीन गुना कर लिया, मैंने क्या इतना संगीन गुना कर लिया जिसके वजह से आसमान से पानी बरसना बंद हो गया, मैं इतना गुनहगार हूं। अब उस वक्त उसको एहसास हुआ कि इतना संगीन गुना मैंने कर लिया है, अब सोचता है मैं क्या करूं। मूसा ने तो कह दिया कि जब तक कि वो इंसान चुगलखोर मजमे से निकलेगा नहीं, पानी बरसेगा नहीं, अगर निकलता हूं तो मेरी कौम मुझे छोड़ेंगे, टुकड़े टुकड़े कर डालेंगे, और नहीं निकलता तो पानी नहीं बरसता है, अब करूं क्या। मैं पपल गया बिल्कुल, जबान से ना कुछ अल्फाज निकाल सकता है, ना आंखों से आंसू बहा सकता है, दिल में रंजीदा हो रहा है, पशेमान हो रहा है, कपकपी हो गई। और फिर अल्लाह ताला ने रुजू हुआ कि अल्लाह तेरा एहसान है कि आज दिन तक तूने मेरे गुनाहों पर पर्दा डाल दिया, आज दिन तक तूने मेरे गुनाहों पर पर्दा डाल दिया। मैं तुझसे भीख मांगता हूं कि मैं ना किसी से कुछ कह सकता हूं, यहां से निकलता हूं तो मुझे मार डालेंगे, मेरी कौम मुझे मार डालेंगे, तो इंतजार करता हूं, अगर नहीं निकलता हूं तो पानी नहीं बरसता है, अल्लाह मैं तुझसे इंतजार करता हूं कि आज दिन तक जब तूने मेरे गुनाहों पर पर्दा डाला, आज भी पर्दा डाल दे, तू मुझे माफ कर दे, मैं तेरी इज्जत की कसम खाता हूं, तेरी इज्जत की कसम खाता हूं कि तूने अगर मुझे माफ कर दिया तो जिंदगी में कभी मैं चुगली नहीं करूंगा, मैं किसी की चुगली नहीं करूंगा, ज्यादा बात ही नहीं करूंगा, बल्कि इस बस्ती को छोड़कर मैं चला जाऊंगा, तो मुझे आज माफ कर दे, मेरी इज्जत रख ले, तो मैं इस बस्ती को छोड़कर चला जाऊंगा, जिंदगी में कभी चुगली नहीं करूंगा। अब ये कप कपी के साथ अल्लाह के सामने उसने तौबा कर ली, अल्लाह ने भी देख लिया किस किस की तौबा सच्ची है। तौबा का मतलब होता है रुजू हो जाना, जब इंसान अल्लाह से मुंह मोड़ लेता है, बेरुखी कर लेता है, और फिर एहसास होता है कि अल्लाह के तरफ रुजू हो जाता है और अल्लाह से माफी मांगता है कि अल्लाह मुझे माफ कर, मुझसे खता हो गई, आने वाली जिंदगी में पूरी कोशिश करूंगा इससे बचने के लिए, है तौबा। इसका मतलब होता है कि रुजू हो जाना अल्लाह के तरफ, फिर रुजू हो जाना, बेरुखी थी फिर अल्लाह की बारगाह में आ गया बंदा। तो तौबा अल्लाह ने देख लिया कि दिल से इसने तौबा की है, अल्लाह ने उसकी तौबा को कबूल फरमाई और हल्की हल्की बारिश शुरू हुई, हल्की हल्की बारिश हुई, थोड़ी देर में मूसलाधार बारिश शुरू हुई। कौन पूछते हैं मूसा, तुमने तो ये कहा था कि जब तक ये चुगलखोर यहां से नहीं निकलेगा तब तक बारिश नहीं बरसेगा, लेकिन इस भारी मजमे से एक बंदा भी नहीं निकला, यहां से एक बंदा भी नहीं निकला। मूसा अलैहिस्सलाम फिर अर्ज करते अल्लाह से, अल्लाह क्या बात है, तो कहा कि हाँ ए मूसा, मजमे में वो मौजूद है, वो मेरा बंदा, लेकिन उस बंदे ने मुझसे सुलह कर ली, उस बंदे ने मुझसे तौबा कर ली, मेरे सामने गिड़गिड़ाया, ना आंखों से आंसू बहा सकता था, ना मजमे से निकल सकता था,
और ना किसी को कह सकता था, ना रो सकता था, ना कुछ कह सकता था। दिल ही दिल में पशेमान हुआ, दिल की आंखों से रोने लगा, हमारे सामने सच्ची तौबा की, अल्लाह आज मुझे माफ कर दे, जिंदगी में ऐसे गुनाह कभी नहीं करूंगा। अरे मूसा, मैंने उसको माफ बख्श दिया, मैंने उसको माफ कर दिया। और जब माफ कर दिया, उसे सच्ची तौबा कर ली, तो आसमान से बारिश ना फिर शुरू हो गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, अल्लाह जिस बंदे की तूने तौबा को कबूल कर ली, जिस बंदे को तूने माफ कर दिया, कम से कम उसका नाम तो बता दे, तो मैं कम से कम उसको मैं सीने से लगा लूं उसके पेशानी की चूंकू, जिस बंदे की तूने बख्शिश फरमा दी। तो अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ मूसा ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता। जब उस जब उस पर बेरुखी थी, जब मेरा नाफरमान था, जिसकी वजह से आसमान रुक चुका था, उस वक्त भी तो मैंने उसका नाम तेरा नाम उसका नाम नहीं बताया। आसमान रुक उस वक्त भी इतनी नाफरमानी के बावजूद, इतनी बेरुखी होने के बावजूद, आसमान से पानी बरसना बंद हो गया, इसके बावजूद आसमान रुक चुका था, लेकिन अरे मूसा मैं मेरे बंदे से नहीं उठा, मैं अपने बंदे से नहीं उठा था, मैं तो इंतजार करता था कि कब ये मेरा बंदा तौबा करे और मेरे तरफ रुजू हो जाए और मैं उस पर शफकत करूं, उस पर रहमत करूं, उसको माफ कर दूं, उसकी खता को दरगुजर फरमा दूं। तो मैं तो इंतजार में था, मैं तो उसको मोहलत दे रहा था कि काल के दिल में बात पैदा हो जाए, और उसके दिल में बात पैदा हो गई, उसे तौबा की और मैंने उसकी तौबा को कबूल फरमा ली। ऐ मूसा जब तक मुझसे बेरुखी की, उस वक्त हमने उसको जमीन नहीं किया, उस वक्त हमने उसको जरिए नहीं किया, उसका नाम पेश नहीं किया। आज तो मेरा दोस्त बन गया, आज तो मेरा दोस्त बनकर मेरे करीब हो चुका है, तो क्या आज नाम देकर उसको हम जरिए करें? ये तो हो ही नहीं सकता। मूसा अलैहिस्सलाम उसी वक्त सर से दिल रखते हैं कि अल्लाह बेशक तू रहमान है, तू रहीम है, अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत करने वाला है, बड़ा शफकत करने वाला है, बड़ा दरगुजर करने वाला है, बड़ी मोहलत देने वाला है, अल्लाह ताला तो बड़ा रहमान और रहीम है। तो यहां से पता चलता है इस किस्से से कि नुक्ता ये मिलता है कि अगर अगर अल्लाह ताला जाहिर कर दे, अल्लाह अगर जाहिर कर देते कि ऐ मूसा ये तेरा ये कौम में ये फलासर चुगलखोर है, तो नुक्ता ये कि अगर पता चल जाता, मूसा अलैहिस्सलाम डिक्लेयर कर देते कि फलासर है जो चोर जो चुगलखोर है, तो क्या बनी इसराइल की कौम क्या उसको बख्शती थी? मूसा अलैहिस्सलाम की बात छोड़ दो, तो अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह ताला उनके पैगंबरों के दिलों में मोहब्बत डाल देते हैं, वो अलग बात है। लेकिन क्या हम अंदाजा लगा सकते हैं कि बनी इसराइल की कौम में से कोई भी उसको बख्शता? नहीं बख्शता, सिवा के अल्लाह चाहे। हाँ, कोई किसी के दिल में अल्लाह मोहब्बत और उल्फत डाल दे, रहमत डाल दे, बात अलग है, वरना कोई नहीं बख्शता उसको, टुकड़े टुकड़े कर डाल देता। तो ये तो अल्लाह है, अल्लाह फरमाता है ऐ मेरे बंदे, पूरी दुनिया रुक सकती है लेकिन मैं तुझसे नहीं रुक सकता, पूरी दुनिया तुझसे रुक सकती है लेकिन मैं तुझसे नहीं रुकूंगा, तुम मेरे पास आ, मैं तुझको माफ कर दूंगा, तेरी बख्शिश कर दूंगा। तो यह है अल्लाह की रहमत, यह है अल्लाह की रहमत। अब देखो अल्लाह ताला हमसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, बड़ी हया करते हैं, और कैसी मोहब्बत, कैसी मोहब्बत। जब अल्लाह ताला ने दुनिया को बनाई है, अल्लाह ने जब दुनिया को बनाई तो अल्लाह ताला ने दुनिया को सिंगार दी, दुनिया को सिंगार दी, जमीन को नहरों से बहा दिया, और इसी तरीके से फल फूलों को लगा दिया, फूलों को लगा दिया, पंछियों को लगा दिया, पहाड़ों को लगा दिया, खूबसूरती बख्शी, जमीन को हरी भरी बना दी। ये किस लिए? कि मेरा मेहमान नवाजी के लिए, अपने बंदे की मेहमान नवाजी के लिए, मेरा बंदा इस दुनिया में आवे, मेरे नजारे देखे, मेरी कुदरत को देखे, मेरी चीजों को देखे, दिल में मेरी मोहब्बत पैदा करे, मेरी याद पैदा करे, मेरा जिक्र करे, मुझसे माफी मांगे, मुझसे ताल्लुक जोड़े, और मेरी इताअत करे। जब मेरी इताअत करे, मेरे लिए दिल में मोहब्बत पैदा करे, तो मैं उसको बख्श दूं और जन्नत तक पहुंचा दूं, जन्नत तक पहुंचा दूं। लेकिन दुनिया में हम आते हैं बेहोशी के आलम में, इस दुनिया में आते हैं और बेहोशी की हालत में इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। अल्लाह के चहेते बंदे जब दुनिया में आते हैं, हर चीज में गौर फिक्र करते हैं। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी को जब किसी ने पूछा उनके वफात के बाद कि बताओ अबू दर्दा का क्या हाल था, खास अमल क्या था, तो फरमाते थे गौर फिक्र करते थे, खुदा की कुदरत को देखकर बड़ी गौर फिक्र करते थे, अल्लाह की तारीफ बयान करते थे। ये सहाबा इकराम का मामला। तो अल्लाह ने दुनिया में ये जीनत इसलिए बख्शी, जमीन को फल है, फूल है, पंछी है, उनकी एक बिल्कुल एक अजीब सी आवाज है, खुशनुमा आवाज है। ये किसी लिए? अल्लाह ताला ने इंसान की मेहमान नवाजी के लिए, कि जब मेरा बंदा इस दुनिया में आवे, मेरे नजारे देखे, मेरी कुदरत को देखे, मेरे लिए अपने दिल में मोहब्बत पैदा करे, मेरी ताकत करे, तो उसको जन्नत पे पहुंचा दूं।
लेकिन हम तो बेहोशी में आते हैं और इसी हाल में इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। हमको चाहिए कि दुनिया में जब आते हैं तो इन चीजों को देखकर दिल में खुदा की मोहब्बत पैदा होनी चाहिए, दिल में खुदा की मोहब्बत होना पैदा होनी चाहिए। सूरज किसी कंपनी का मोबाइल आ जाता है तो हम देखते हैं, अलट पलट कर देखते हैं, अरे ये 1,00,000 का मोबाइल है, कौन सी कंपनी का है, क्या चीज बनाया, क्या उसका ये है, क्या है उसका ये, उसकी तारीफ करते, कंपनी की तारीफ करते हैं कि क्या चीज बनाया। इसी तरीके से काफी मशीन जब बनते हैं तो लोग दुनिया वाले तारीफ करते हैं कि कैसी चीज बनाई, कैसी चीज बनाई, ऐसा लैपटॉप बनाया। लेकिन अल्लाह ताला ने इतनी कायनात में बेशुमार चीजों को पैदा कर दी है। सूरज निकलता है 24 घंटे में पूरी दुनिया को रोशन करता है, क्या लोग नहीं देखते हैं, कभी ताजुब भी करते कि कैसा अल्लाह ने बनाया बल्ब पूरी दुनिया को रोशन करने वाला। कभी हमको ताजुबा अल्लाह का, दुनिया वालों की तारीफ खूब करते हैं, दुनिया की खुशामद तो खूब करते हैं, लेकिन नहीं करते तो खुदा को नहीं पहचानते, पहचानते दुनिया वालों को, सबको पहचान नहीं पहचानते तो रब को, हमारे रब को नहीं पहचानते, रब को पहचानने की जरूरत है, रब के लिए मोहब्बत पैदा। सूरज कभी नहीं सोचा कि अल्लाह ताला ने कैसा ये बल्ब जलाया है, बरसों से जल रहा है, कोई उसमें नुकसान नहीं, कोई उसमें अल्लाह ने कभी पैदा नहीं किए। चांद और सूरज सारी चीज देखने जैसी है लेकिन हम कभी तवज्जो भी नहीं करते हैं। हदीस पाक से पता चलता है कि पहले के जमाने में एक शख्स छत पर सोया था, रात का वक्त है, शहर के इलाकों में बिजली वगैरह होती है लेकिन गांव के इलाकों में इतना नहीं, तो रात के वक्त छत पर सोया था। जब आसमान की तरफ निगाह पहुंची तो देखा कि सितारे चमक रहे, जगमगा रहे, उन सितारों का दिल देखकर दिल में उल्फत पैदा हुई, उस चमक के देखकर उसकी आंखें ठंडी हुई, उस सितारों को देखकर दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा हुई और ताज्जुब करने लगा कि अल्लाह ताला ने कैसी कैसी चीजों को बनाई है। हदीस पाक से पता चला कि अल्लाह ताला ने कैसी कैसी चीजों को पैदा की, उन सितारों को देखकर, सुनने वाला तो कोई नहीं है, सुनने वाला तो कोई नहीं, सितारों को देखकर कहता है कि अरे सितारों, सितारों से बातचीत शुरू की, दिल से, अरे सितारों तुमको भी कोई बनाने वाला है, कितने तुम जगमगाते हो, कितने चमकते हो, तुमको भी कोई बनाने वाला है, अल्लाह ताला ने तुमको बेकार नहीं बनाया है। फिर कहता है कि अल्लाह ताला ने तुमको बेवजह नहीं बनाया है। फिर अल्लाह के तरफ रुझू होता है कि अल्लाह ताला तूने कैसी कैसी चीजें बनाई, कैसी कैसी कुदरत है, क्या तेरी शान है, तेरी क्या किबरियाई है, क्या तेरी बुजुर्गी है। उतना कहने के बाद रोक कर कहते हैं, अल्लाह मैं तो तेरा गुनहगार बनता हूँ, तुम वो मेरे गुनाहों को माफ फरमा। जैसे कहना था अल्लाह ताला ने उसे अल्फाज के बदले में अल्लाह ने उसके सारे गुनाहों को माफ फरमा। तो बुजुर्गों, दोस्तों, मेरी माँ बहनों, दुनिया में हम आते हैं लोगों की चीजों को देखकर तो बड़ी खुशामद करते हैं, बड़ी तारीफ करते हैं, लेकिन अल्लाह की कुदरत की तरफ कभी तवज्जो नहीं कर रहे। ये याद रहे, इबादत तो फर्ज है, माफ नहीं है, इबादत अपनी जगह पर है, लेकिन ऐसे नजारे को देखकर गौर फिक्र करना, खुदा की कुदरत की तारीफ करना, अल्लाह की बड़ाई दिल में बयान करना, बरसों की इबादत का सवाब मिलता है, बरसों की इबादत का सवाब मिलता है। हाँ, जो हमारी इबादत है फर्ज है वो माफ तो नहीं है, लेकिन साथ साथ में ये काम करने की बड़ी जरूरत है कि इन चीजों को देखकर खुदा की मोहब्बत में, फूल देखो तो देखो उसकी खूबसूरती, उसका रंग देखो, उसकी खुशबू देखो, पंछी की चहचहाट को देखो, उसका रंग देखो, उसके पुरों को देखो, बच्चों को जब परवरिश करते तो माँ मादा उसके मुंह में दाना डालती है, वो मंदिर देखो, कौन मोहब्बत देता है, कौन उसको रंग रूप देता है, कौन ये मीठी आवाज देता है, वो परवरदिगार है, अल्लाह है, जमीन और आसमान पर मालिक अल्लाह है। दिल में अजमत होनी चाहिए हमारे दिल में, ये बड़ी जरूरी है। तो अर्ज़ में कर रहा था कि अल्लाह ने जमीन को सिंगार दी, ये इसलिए कि दुनिया में बंदे आवे और नजारों को देखे और अल्लाह की तारीफ बयान करे, लेकिन बेहोश है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने आसमान को जीनत दे दी, पहले आसमान, आसमान दुनिया को, याद रहे आसमान दुनिया, पहले आसमान को जीनत दे दी, चांद और सितारों से सजा दी, दिन में सूरज से सजा दिया, अल्लाह ताला ने जमीन भी खूबसूरत बना दी, आसमान भी खूबसूरत बना दिया, लेकिन ये याद रहे आसमान दुनिया, आसमान का ऊपर का हिस्सा नहीं, नीचे का हिस्सा, सात आसमान एक के बाद एक अल्लाह ने मोहल्लत कर दिए, लेकिन जो जीनत पहले आसमान के नीचे दी है, आसमान ने दुनिया को दी है, वैसी जीनत और आसमानों में नहीं, अल्लाह ने बिल्कुल मोहल्लत रखा है। फिर अल्लाह ताला ने जब इरादा किया तो जन्नत बनाई, जन्नत बनाई तो सातों आसमान के ऊपर जन्नत बनाई। अब बताओ कि जन्नत किसके लिए है, जन्नत किसके लिए है, जन्नत अल्लाह ताला ने इंसान के लिए बनाई, फरिश्ते एक से बढ़कर एक है, बुजुर्गी वाले हैं, पाक है, कभी ऐब नहीं, कभी खता नहीं, अल्लाह के चहेते बंदे हैं, लेकिन इसके बावजूद हम जैसे गुनहगार के लिए अल्लाह ने जन्नत बनाई है।
तो जमीन भी सिंगार दी अल्लाह ने और साथ आसमान के ऊपर जन्नत दिखा दी। अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे छोटी सी जिंदगी मैंने तुझको दी है, मेरे मुझसे डरने वाला बन, मेरा खौफ दिल में पैदा कर दे, मेरी इताअत कर दे, मेरे रसूल की इताअत कर दे, मेरा हक अदा कर, बंदों का हक अदा कर। अब बस तू आ जा छोटी जिंदगी जैसे वैसे गुजार दे, तकलीफ ले ले गुजार दे, तो मैं तुझको जन्नत तक पहुंचा दू, मैं तेरी मफरत कर दू, तुझको ऊंचे मकान तक सात आसमान के ऊपर ऊंचे मैंने जन्नत बनाई, तेरी बख्शिश कर दू, जन्नत में दाखिल कर दू। तो बताओ कि कितनी मोहब्बत है अल्लाह को हमसे। अल्लाह ने जमीन भी सिंगार दी, आसमान को भी सिंगार दिया, पहले आसमान ने दुनिया को सिंगार दिया और फिर अल्लाह ताला ने जन्नत भी बना दी। तो ये मोहब्बत है अल्लाह की हमसे, इंसानों के साथ खास मोहब्बत, खास अल्लाह ने ताल्लुक रखा है, हया रखते अल्लाह ताला, मोहलत देते हैं, दरगुजर करते हैं, माफ करते हैं, रहम करते हैं और गुनाहों पर फौरन पकड़ भी नहीं करते। ये अल्लाह की शान है, ये अल्लाह की रहमत है। तो बुजुर्ग दोस्तों और मेरी माँ बहनों, सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह हमसे हया करते हैं, तो क्या हम भी अल्लाह से मोहब्बत करते हैं या नहीं, अल्लाह से हम हया करते हैं या नहीं, गुनाह के वक्त उस पाक जात की हया आती है नहीं कि चलो अल्लाह हमको देख रहा हमको ये नहीं करना चाहिए, शराब पीने के वक्त हया आती है या नहीं, गुनाह के काम के वक्त हया आती है या नहीं, और किसी पर जुल्म करने पर हया आती है नहीं, निगाह उठाने पर हया आती है नहीं, जुल्म हाथों से जुल्म करने पर हया आती है या नहीं, कदमों को गुनाहों की मंजिल पर चलाने पर हया आती है। ये जरूरी है तलाश करना और सोचना बड़ा जरूरी है कि जिस तरह अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं हमको भी अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए, जिस तरह अल्लाह सजा देने पर हया करते हमको भी गुनाह कर चलने के लिए हमको भी हया होनी चाहिए, अल्लाह की पाक जात की याद ताज़ा करनी चाहिए। हमको चाहिए कि जिस तरह अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हम भी अल्लाह से मोहब्बत करने वाले बने, हम भी अल्लाह से मोहब्बत करने वाले बने, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले बने और अल्लाह वालों से मोहब्बत करने वाले बने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार मस्जिद नबी में है, मिंबर पर है, एक देहाती दाखिल हो गया, देहाती अराबी गांव के रहने वाले को कहते हैं, मस्जिद में दाखिल हो गया, उनके अंदाज कुछ अलग होते हैं देहाती के, गांव के रहने वाले उनके अंदाज कुछ अलग होते हैं। मस्जिद नबी में जैसे दाखिल हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखकर अर्ज करने लगा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाइए कि कयामत कब होगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, बैठिए। जब वो एराबी जब बैठ गया तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा, क्या पूछते थे आप? ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कयामत कब होगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराकर फरमाए कि ऐ अल्लाह के बंदे, तो पूछता तो जरूर कि कयामत को कब होगी, लेकिन क्या तूने कयामत की तैयारी भी की है या नहीं की? अब वो खामोश बंदा सर को झुका दिया, अरे साहबी मस्जिद नबी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी है, बताओ कि कैसी इबादत होगी, कैसी नमाज होगी, कैसे उनके रोजे होंगे, कैसी फरमाबरदारी अल्लाह की होगी, कैसे बंदों का हक अदा करता होगा, कैसे अल्लाह का हक अदा करता होगा बंदा और कैसे मखलूक का हक अदा करता होगा। ये सारी चीज होने के बावजूद सर को झुका दिया, इसलिए कि खाकसारी, मुझ जैसे को पूछे तो मैं कहूंगा कि भाई हाँ मैं इबादत भी करता हूँ, रोजे भी रखता हूँ, मैंने ये भी कर लिया, मैंने वो भी कर लिया, लेकिन तो ये अल्लाह के चहेते बंदे थे, दिमाग में ये थी नहीं कि मैं कुछ करता हूँ, हम तो सोच लेते। अब ये अल्लाह का बंदा कैसा है, सर को झुका दिया, थोड़ी देर के बाद कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा पाक की कसम कयामत के लिए कोई तैयारी नहीं है, हालांकि पाबंद है इबादत के, सब चीज के पाबंद है, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने कयामत की कोई तैयारी नहीं की। और फिर धीरे से आंखों में आंसू थे और अर्ज करने लगा कि हाँ अल्लाह के रसूल सलाम, एक बात जरूर है। क्या है? तो कहा कि एक बात जरूर है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, मैं अल्लाह और उसके रसूल से बड़ी मोहब्बत करता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते रहे उस देहाती को, आंखों में पानी आ गए और कहने लगे अल्लाह के बंदे, खुदा पाक की कसम, जब तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है तो खुदा पाक की कसम कयामत के रोज भी उन्हीं के साथ इराशर होगा, कयामत के रोज उन्हीं के साथ इराशर होगा। मकसद के अल्लाह ताला से मोहब्बत जब करने वाले होते हैं अल्लाह के रसूल से, तो कल कयामत के रोज उन्हीं के साथ उनका हश्र किया जाएगा। तो बुजुर्गों दोस्तों मेरी माँ बहनों, हमको चाहिए कि दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत हो, अल्लाह वालों की मोहब्बत हो, उनकी इताअत हो, इताअत हो, तो इंशाल्लाह दुनिया भी आसान बनती है और आखिरत भी आसान बनती है। दिल में मोहब्बत बड़ी होनी चाहिए। बशर हाफिज रहमतुल्लाह अलैह एक बार मशहूर वाक्य ये भी सुना है, लेकिन देखो यहां पर भी एक नुक्ता है।
बशर आबे रहमतुल्लाह अलैह नशे की हालत में थे, बाद में उन्होंने तौबा कर ली। नशे की हालत में रास्ते में देखा कि पर्चा है, खत है किसी का, और बिस्मिल्लाह रहमान ने लिखा है। और जब नशे की हालत में जब जमीन पर निगाह पहुंची है, देखा कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाह का नाम, तड़पने लगे, तड़प गए। तेरा नाम जमीन पर, तेरा नाम जमीन पर, क्योंकि दिन में मौत पड़ती है ना, तेरा नाम जमीन पर। अल्लाह ताला तू तो अर्श का मालिक है, तू तो अर्श का मालिक है, तू कितना रहमान है, कितना रहीम है। पर्चा उठा लिया और अल्लाह की तारीफ बयान करने गए लगे, अल्लाह तू कितना रहमान है, कितना रहीम है, मैं शरारी हूँ, इतना गुनाहगार हूँ, मैं इतना जलील हूँ, लेकिन इसके बावजूद तूने मेरी पकड़ नहीं की। अल्लाह ताला मेरी ना आंखें तूने छीनी है, ना मेरी जबान को तूने छीनी है। अल्लाह तूने मुझको चलता फिरता रखा, इतना बड़ा एहसान मेरे ऊपर, इतना तू पर्दा डालता है। अल्लाह तेरा नाम जमीन पर, तू तो अर्श अजीम का मालिक है, तू तो अर्श अजीम का मालिक है, तेरा नाम तो ऊंचा होना चाहिए, बुलंदी होना चाहिए। इतना कहते रोते रोते घर पर पहुंचे, घर पर गए और खुशबू थी तो खुशबू लगा दी, खुशबू लगा दी और ऊंची आलमारी पर दिया। अल्लाह तेरा नाम जमीन पर नहीं होना चाहिए, बस बार बार करे, अल्लाह तेरा नाम जमीन पर नहीं होना चाहिए, तेरा नाम बुलंदी पर होना चाहिए। उतना कहने के बाद आलमारी लगा दी, आलमारी लगा। अब अल्लाह की शान थी, उसी जमाने के बुजुर्ग को ख्वाब में बशारत होती है, उसी जमाने के बुजुर्ग को ख्वाब में बशारत होती है कि जाओ बशर को बशारत दे दो। किस बात की बशारत? कहोगे मैंने उनकी मगफिरत फरमा दी, उनकी मगफिरत फरमा दी, उसने मेरे नाम को खुशबूदार बनाया, मैंने उसके नाम को खुशबूदार बनाया, उसने मेरे नाम को ऊंचा कर दिया, मैंने उसके नाम को ऊंचा कर दिया। अब ख्वाब में देखा, जब देखा कि बशर को बशारत दे दो, सुबह जाकर दस्तक दी, दस्तक दी तो नींद का गलबा था, क्या है, अल्लाह ने तुम्हारी मगफिरत कर दी, अल्लाह ने मेरी मगफिरत कर दी। अब बोलने लगे अल्लाह ने मेरी मगफिरत कर दी। फिर कहा कि हाँ अल्लाह ने ये भी पैगाम भेजा है कि उसने मेरे नाम को खुशबूदार बनाया, मैंने उसके नाम को खुशबूदार बनाया, उसने मेरे नाम को ऊंचा कर दिया, मैंने उसके नाम को ऊंचा कर दिया। अब सोच रहे आखिरकार याद आएगा, हाँ पर्चा मिला था, मैंने खुशबू लगाई और उसको ऊंचे मकाम तक पहुंचा दिया। बस रोने लगी बच्ची की तरह, अल्लाह ने मेरे इस काम को कबूल कर लिया, रोने लगे और उसी वक्त तौबा कर लेते हैं कि आज के बाद शराब बिल्कुल मेरे लिए हराम है, शराब तो क्या उसके जान को हाथ लगाना भी मेरे लिए हराम है। उसी वक्त उन्होंने तौबा कर दी और जिंदगी पूरी तब्दील हो गई। अल्लाह दिल में मोहब्बत थी, एक दिल की मोहब्बत जो एक इंसान को कहां से कहां तक पहुंचाती, एक सच्ची मोहब्बत दिल में अगर अल्लाह की होती है तो अल्लाह फर्श से लेकर अर्श तक पहुंचा देते हैं, अल्लाह ताला जमीन से लेकर आसमान तक पहुंचा देते, अर्श तक पहुंचा देते, अल्लाह ताला अपने करीब कर देते, अल्लाह अपना चहेता बंदा बना देते। तो ये मोहब्बत होना दिल में बड़ा जरूरी है, बड़ा जरूरी है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला हज़रत अब्बास के बेटे हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला तफसीर के ऊंचे मकाम पर अल्लाह ने इज्जत अता फरमाई, कुरान की तफसीर के ऊंचे मकाम पर अल्लाह ने उनको इज्जत अता फरमाई। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास जब उनकी आंखों में पानी भराया, आंखों में पानी भराया तो हकीमों ने जब देखा तो आंखों में तकलीफ, देखने के लिए तकलीफ हो रही है, तो हकीमों ने कहा कि हजरत ऑपरेशन तो हो जाएगा, उस जमाने के अतबार से कहा हजरत ऑपरेशन तो हो जाएगा लेकिन 5 दिन परहेज करना पड़ेगा। क्या परहेज करना पड़ेगा? 5 दिन तुम जमीन पर सज्दा नहीं कर सकते हो, अगर सज्दा ही करना है, बहुत ही ऐसा है तो आप दीवार पर सज्दा कर सकते हो, जमीन पर सज्दा नहीं कर सकते। उसी वक्त अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने जवाब दिया कि नहीं नहीं, ये आंखें मैं कुर्बान कर सकता हूँ, आंखों के बगैर मैं रह सकता हूँ, लेकिन सज्दों के बगैर, अल्लाह के सज्दों के बगैर मैं रह नहीं सकता, अल्लाह के सज्दों के बगैर मैं रह नहीं सकता। आंखों को कुर्बान कर दी लेकिन अल्लाह के सज्दों से दूर नहीं हुए। तो ऐसे ऐसे अल्लाह के चहेते बंदे इस दुनिया से गुजरे हैं, इश्क इलाही दिल में था, इश्क जब था तो आंखों में कुर्बान करना आसान हो गया, इश्क जब दिल में होता है तो जिस्म को कुर्बान करना आसान हो जाता है, इश्क जब दिल में होता है तो दुनिया को अल्लाह के नाम पर दे देना बड़ा आसान हो जाता है। तो बुजुर्गों दोस्तों मेरी मां बहनों, ये बड़ा जरूरी है, ये बड़ा जरूरी है कि हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए, अल्लाह के लिए हया होनी चाहिए, अल्लाह के लिए इश्क होना चाहिए। थोड़ा सा इश्क का हिस्सा अगर होगा तो अल्लाह ताला हमको कामयाब कर देंगे, एक थोड़ी सी मोहब्बत होगी अल्लाह हमको कामयाब कर देंगे, थोड़ी सी हया होगी अल्लाह कामयाब कर देंगे। जब दिल में हया होगी और दिल में अल्लाह इश्क इलाही होगा, थोड़ा सा हिस्सा होगा तो हमारी आंखों में हया का पर्दा आ जाएगा, थोड़ा सा इश्क होगा तो खुदा अल्लाह ताला हमारे दिलों में खौफ खुदा पैदा कर देगा, थोड़ा सा इश्क होगा तो हमारे दिल में खौफ खुदा पैदा हो जाएगा, थोड़ा सा
इश्क होगा तो हमको इबादत करना आसान हो जाएगा, भलाई करना आसान हो जाएगा, और इसी तरीके से बुराई से बचना कोई मुश्किल नहीं होगा। इश्क इलाही होगा तो कुरान की तिलावत में लुत्फ पैदा होगा, इबादत में मजा आएंगी, रोजे रखना आसान हो जाएगा और दीन के काम करना आसान, अल्लाह का भी हक अदा कर सकते हैं। अगर खुदा का खौफ होगा और मोहब्बत होगी तो अल्लाह का हक भी हम अदा कर सकते हैं और मखलूक का भी हक अदा कर सकते हैं। हम और दिल में मोहब्बत होगी तो अल्लाह भी हमसे राजी होगे, अल्लाह का रसूल भी राजी होगा। जब अल्लाह और उसका रसूल हमसे राजी होगा तो हमारी दुनिया भी बनेगी, आखिर भी बनेगी। बस अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहम राहिमीन।